जंगल में एक बहुत ही चालाक और शरारती सियार रहता था। उसकी शरारतों से जंगल के सारे जानवर परेशान रहते थे। उसी जंगल में एक बड़ा गोल मटोल हाथी भी रहता था। वह बहुत भला था, लेकिन उसे एक अजीब सी समस्या थी। उसे हर 2 मिनट में जोर की हिचकी आती थी, और जब हाथी की हिचकी आती पूरा जंगल हिल जाता। पेड़ कांपते, पंछी उड़ जाते और बंदर पेड़ से नीचे गिर पड़ते। एक दिन सियार ने सोचा, अगर मैं हाथी की हिचकी ठीक कर दूं तो मैं जंगल का हीरो बन जाऊंगा। वह हाथी के पास गया और बोला, मैं तुम्हारी हिचकी ठीक कर दूंगा, पर डरना मत। हाथी बोला, मैं नहीं डरूंगा। सियार ने हाथी की सूंड में लाल मिर्च डाल दी और फिर हिचकी इतनी जोरदार थी कि सियार सीधे नदी में जा गिरा। पूरा जंगल हंस पड़ा, पर हाथी की हिचकी अभी भी नहीं रुकी। अब सियार पेड़ के पीछे छिपकर उसे डराने लगा। जैसे ही हाथी उधर आया, सियार चिल्लाया, पर उल्टा हुआ। हाथी की एक और जोरदार हिचकी निकली। हिचकी इतनी तेज थी कि सियार डर कर पेड़ पर चढ़ गया। सब जानवर यह देखकर हैरान थे। तभी एक समझदार बत्तख वहां आई। वह बोली, हाथी की हिचकी ठीक करना मुश्किल है, पर असंभव नहीं। वह हाथी के कान के पास जाकर बोली, किसी ने तुम्हारी मिठाइयाँ पीछे से खा ली। हाथी तुरंत पीछे मुड़ा, कहाँ, कौन? और अचानक उसकी हिचकी बंद हो गई। सियार ने हैरानी से पूछा, ये कैसे हुआ? बत्तख मुस्कुराई और बोली, जब ध्यान किसी दूसरी बात पर चला जाता है, हिचकी खुद ही रुक जाती है। हाथी खुशी से नाचने लगा, वाह, अब मेरी हिचकी से जंगल नहीं कांपेगा। सियार शर्माते हुए बोला, ठीक है, मैं हीरो तो नहीं बना, पर नहाना तो हो गया। सब जोर जोर से हंस पड़े। और उस दिन के बाद हाथी की हिचकी गायब हो गई और सियार की शरारतें भी थोड़ी कम हो गई। Please like, share and subscribe to our channel Tiny Tingles.